हूँ ना, हाँ तो सहूलियत सी है। हाँ और थोड़ा इधर उधर को करूँ ना तो हाँ। जब ज्यादा परेशानी हो, रात को जो सोने के बाद ज्यादा हुआ है। हाँ, चलो ठीक सुबह उठने हो के बाद। जाएगी हो जाएगी। ऐसा था मेरा बहुत बड़ा दर्द। अब देखो बस बस शरीर ढीला। सांस लेके छोड़ो। बस चीज होती है ये, तो ये वाली नस जो है ना, जब हमारी ये करती है तो ये डिस्क फटी, और डिस्क फट के इसने ये वाली नस दबा दी। ये नस जो हमारी इसमें कोई यहाँ पे कूलों में निकल के जाती है ऐसी, तो जब यहाँ से इसका ब्लड फ्लो हो जाएगा, ये दबा गई तो यहाँ से ब्लड फ्लो बंद हो गया। अगर ये होता ताज़ा तो ये वापसी अपनी जगह चल जाती, फिर ये जैसे रबड़ की सी हड्डी सी बन गई ना, ऐसी बन जाती है। तो यहाँ पे है ना, बस सांस लेके छोड़ो। बस लाइट पंचा लग रहा है, जो भारी पंचा जगड़ाहट से है ना। हाँ हाँ हाँ, भी कमर में भी, इसमें कमर में भी देखो। गर्माहट से भी लग रहा होगा, हल्कापन भी जो। हाँ, इसे हो जाएगा। अभी शुरू करेंगे, थोड़ा सा चल के देखो। और पैरों को, अंगूठों को छूना।